एक हरी भरी जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव था। उसी गांव के पास एक पेड़ पर चीकू नाम का बंदर रहता था और नीचे झोपड़ी के पास शेरू नाम का एक कुत्ता रहता था। दोनों रोज सुबह मिलते, खेलते और खाना ढूंढने जाते। एक दिन गांव में बहुत तेज बारिश हुई। बारिश के कारण जंगल में खाना मिलना मुश्किल हो गया। चीकू पेड़ों पर तो चढ़ सकता था, लेकिन फल बहुत कम थे। शेरू को भी गांव में खाने को कुछ नहीं मिला। दोनों भूखे और परेशान थे। तभी चीकू ने देखा कि एक ऊंचे पेड़ पर पके हुए आम लगे हैं, लेकिन नीचे की जमीन कीचड़ से भरी थी। चीकू पेड़ पर चढ़ गया और आम तोड़ने लगा। नीचे खड़ा शेरू आम इकट्ठा करता गया। दोनों ने मिलकर पेट भर खाना खाया।